हेलो दोस्तों, मोनिका इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। ये भैया कामाख्या भवानी से आए हुए थे, होम थिएटर लेके आए थे। भैया आपके होम थिएटर में क्या प्रॉब्लम थी? ये पूरा जल गया था। तो तो अच्छा, तो अभी इसकी आवाज़ सही हो गया ना? ये पूरा होम थिएटर मेरा बन गया है। दो स्पीकर मेरे गड़बड़ हो गए थे, इसलिए दो स्पीकर भी लिया हूँ। अच्छा, तो अभी आवाज़ आपने चेक कर लिया ना? हाँ, मैंने आवाज़ चेक कर लिया, सब बराबर एकदम कंप्लीट हो गया। तो आवाज़ अच्छी लग रही है ना? बहुत बढ़िया आवाज़ आ रही है, इसमें सब कोई कुछ सही है? शिकायत का मौका नहीं है। कोई शिकायत का मौका नहीं है ना? बिल्कुल। ठीक है, बिल्कुल हर चीज़ सही है ना भाई? बिल्कुल भैया। तो कस्टमर से आप क्या कहना चाहोगे? कस्टमर से हम आप यही कहना चाहेंगे कि जो कस्टमर को अगर कोई भी दिक्कत हो रही है साउंड में, तो आप कृपया शकुल बाजार मोनिका अम्बेडकर चौराहा के पास बाजू में मोनिका इलेक्ट्रॉनिक। मोनिका इलेक्ट्रॉनिक पे आ जाएं। उसके बाद यहाँ साउंड सर्विस होता है, कोई दिक्कत आएगी तो भैया आपका बना के कंप्लीट करके देंगे। ठीक है, ओके भाई, धन्यवाद।